अस्सलाम वालेकुम। आज है मेरा मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स का डे 5। आज हम बात करेंगे ऑल टूल्स दैट यूज इन मोबाइल रिपेयरिंग। इसका पता होना मोबाइल रिपेयरिंग के लिए लाजमी है। पहले आती है सोल्डर वायर, फिर आती है डी सोल्डर वायर, जंपर वायर, फिर कटर। आईफोन ओपनिंग के लिए T3, एंड्रॉइड ओपनिंग के लिए T4, नोकिया ओपनिंग के लिए T5, स्क्रू ड्राइवर। ये तीन कम और ये तीन बहुत ज्यादा इस्तेमाल होते हैं मोबाइल रिपेयरिंग के लिए। उसके बाद ये पेस्ट, सोल्डर पेस्ट, काविया फॉर पॉइंट सोल्डर, सिलाई, गम, USB यूनिट, बोर्ड और नक की चवाल कटने वाला ट्वीजर्स, सप्लाई और हीट गन, ब्लोर, ब्रश। ये सारे टूल मोबाइल रिपेयरिंग के लिए इस्तेमाल होते हैं।